नमस्कार, लेट्स कुक विद भूमिश्वेता में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे वनीला केक। तो चलिए इसके लिए क्या क्या हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए देख लेते हैं। हमें मैदा चाहिए 1 और हाफ कप, चीनी का पाउडर 1 कप, वनीला एसेंस 1 टीस्पून, तेल, दूध, अंडे 2 और बेकिंग पाउडर 1 चम्मच। तो सबसे पहले हम एक बर्तन लेंगे, उसमें मैं 2 अंडे को तोड़ दूंगी। ये देखिए 2 अंडे मैं बीट कर रही हूँ। अभी हम इसमें लेंगे थोड़ा सा ऑयल। ये देखिए मैं रिफाइंड ऑयल ले रही हूँ, आप चाहे तो बटर भी इसमें डाल सकते हैं। रिफाइंड सनफ्लावर ऑयल है ये। और इसमें हम डालेंगे चीनी का पाउडर। इस सबको हम मिक्स कर लेंगे थोड़ा सा। अभी मैं इसमें बेकिंग पाउडर डाल रही हूँ 1 चम्मच और हाफ, 1 और हाफ चम्मच। और इसमें हम वनीला एसेंस लेंगे लगभग 1 टीस्पून छोटे चम्मच में, और इसको हम थोड़ी सी मिक्स कर देंगे चम्मच से। ये देखिए सब ऐसे चम्मच से हम मिक्स कर लेंगे। इसके बाद आपके पास ऐसे बीटर है तो इससे आप बीट कर सकते हैं। मैं इलेक्ट्रिक बीटर से बीट कर रही हूँ। आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर है तो उससे कर लीजिए, वरना जो मैं पहले दिखाई थी वो वाला बीटर से भी आप कर सकते हैं आसानी से। इससे आपको लगभग 5 मिनट लगेगा, और जो हैंड वाला रहता है उससे थोड़ा सा आपको 10 मिनट लग जाएगा। ये देखिए बीट हो चुका है। अभी हम इसमें डालेंगे मैदा, और इसको अभी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बीटर से हम जब बीट करते हैं तो ये बहुत फ्लफी बनता है। हैंड बीटर से भी बहुत अच्छा बनता है। आप चाहे तो हैंड बीटर से अच्छी तरह से फेंट लीजिए इसको, जैसे कि पूरा जितना हमारा इंग्रेडिएंट्स है सब एक सार हो जाए, पूरा अच्छी तरह से मिल जाए। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से हो रहा है ये देखिए थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा है। अभी मैं इसमें डालूंगी दूध डाल के भी हम थोड़ी देर के लिए फिर से हम फेंटेंगे। अभी देखिए हमारा जो बैटर है रेडी हो चुका है। ऐसे कंसिस्टेंसी में आपको बैटर बनाना है। एक मैं माइक्रोवेव से बाउल ले रही हूँ, उसमें मैंने तेल लगा लिया है। तेल से मैंने ग्रीस कर लिया है। अभी मैं इसमें थोड़ा सा मैदा डालूंगी। ऐसे करने से हमारा केक जो है अच्छी तरह से बेक होने के बाद अच्छी तरह से छूट जाता है। तो साइड साइड में मैंने थोड़ा मैदा डाल दिया है। अभी हमारा जो बैटर है इसमें मैं डाल दूंगी। ये देखिए ऐसे बटर को डालने के बाद थोड़ा सा ऐसे हिला दीजिए ताकि सेट हो जाए ये। अभी हम माइक्रो ओवन में मैं बेक कर दूंगी कम से कम 20 मिनट के लिए।
और अभी हमारा केक जो है रेडी है। ये देखिए चाकू हमारा साफ निकल रहा है, तो इसका मतलब है कि हमारा केक जो है अच्छी तरह से पक चुका है। साइड से इस तरह से काट लीजिए और निकाल लीजिए केक को ठंडा होने के बाद। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मेरा नया वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। थैंक यू।